तो हेलो दोस्तों, आज मेरे पास आई है टीवीएस की विक्टर 3 वाल। और ये 3 वाल वाली जो है गाड़ी है, देखिए दिखा देता हूँ यहाँ से। 3 वाल, 2 वाल इधर है, 1 वाल इधर है। 3 वाल गाड़ी है और टीवीएस विक्टर देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है। तो देखिए गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है, ये गाड़ी जो है मेरे पास किस लिए जो है आई है, क्या प्रॉब्लम के लिए जो है ये गाड़ी आई है वो दिखा देता हूँ। और मैंने वीडियो क्यों बनाया है, बहुत परेशान होकर जो है वीडियो बनाया है इसी टॉपिक पे। तो देखिए ये गाड़ी जो है चलते चलते जो है आवाज़ करने लग गई बुरी तरीके से, जो है बिल्कुल फर्स्ट क्लास चल रही थी। 3 दिन पहले ही जो है इसका सर्विस करवाया था। तो अभी जो है ये कम्प्लीटली जो है बिल्कुल इंजन ऐसे मान लीजिए कि जैम हो गया था बिल्कुल इंजन। तो ये मेरे पास जो है सुबह सुबह आई है, कस्टमर लेके आए हैं। और सेम टू सेम प्रॉब्लम जो है 3 बाइक जो है मेरे पास विक्टर खड़ी है, तीनों में सेम प्रॉब्लम है बाइक में। तो प्रॉब्लम क्या है, इसके हेड पे जो है ऑयल नहीं जा रहा ऊपर हेड पे, और इसके कैम रोकर जो है वो सीज हो गए हैं कम्प्लीट। ये देखिए कैम और रोकर जो है सीज हो गए हैं कम्प्लीट। ये देखिए यहाँ पे जो है इसके रोकर पड़े हैं और कैम भी जो है ख़राब हो गई इसकी। कैम और रोकर दोनों जो है डैमेज हो गए हैं कम्प्लीट। तो आखिर ये प्रॉब्लम क्यों हुई है इसके अंदर, उसका जो है मैंने पता लगाया, काफ़ी देर तक जो है इस गाड़ी में देखा तो सेम प्रॉब्लम निकली। और मैं इस प्रॉब्लम से जो है काफ़ी परेशान हूँ। मेरे यहीं पे जो है पास में जो है कुछ ही दूरी पे जो है एजेंसी है, वहाँ से भी जो है 2-3 गाड़ियाँ मेरे पास जो है यहाँ पर आ गई हैं इसी प्रॉब्लम के लिए। प्रॉब्लम जो है काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है टीवीएस विक्टर के अंदर। तो देखिए प्रॉब्लम जो है ये कहाँ से स्टार्ट होता है, इसका कैसे सॉल्यूशन करते हैं वो जो है मैं बताता हूँ आपको। और ये प्रॉब्लम क्यों होती है, किसकी गलती की वजह से होती है। तो कैम रोकर सीज़ होना तो एक नॉर्मल बात है कि कैम रोकर जो है वो सीज़ हो सकते हैं, किसी भी गाड़ी के हो सकते हैं अगर हेड पे जो है ऑयल नहीं आएगा। इस गाड़ी के हेड पे जो है ऑयल नहीं आ रहा। फर्स्ट क्लास गाड़ी थी, फर्स्ट टाइम ओपन हुई है, 80,000 किलोमीटर जो है गाड़ी चल गई है। फर्स्ट टाइम जो है इसका मैंने हेड ओपन किया है और इसमें टाइमिंग वाइमिंग जो है वही चल रही थी। कस्टमर जो है काफ़ी बढ़िया तरीके से इसको जो है मेनटेन करके रखते हैं। आखिर अब ये प्रॉब्लम क्यों आई है तो उसके बारे में जो है बात कर लेते हैं। पहले मैं इसकी जो है क्लच साइड से आपको प्रॉब्लम दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये है इसकी क्लच की साइड। और क्लच की साइड में देखिए जो है मैंने प्रॉब्लम देखा तो इसमें कुछ प्रॉब्लम इस तरीके से जो है निकला कि इसका ऑयल पंप जो है वो चेक किया मैंने। सबसे पहले इसका ऑयल पंप चेक कराता हूँ आपको। ये देखिए ऑयल पंप का जो स्पॉकेट है उसको जो आप चेक करिए एक बार। ऑयल पंप का जो स्पॉकेट है वो टूट गया है बीच में से। अब देखिए ऑयल पंप का स्पॉकेट जो है क्यों टूट रहा है बार बार, ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है। 2 से 3 बाइक जो है मेरे पास विक्टर आ गई हैं, उनके अंदर जो है प्रॉब्लम है। और अगर है कि ये तो नॉर्मल हो जाता है किसी भी बाइक में। तो मैं आपको दिखाता हूँ एक बार क्या हो रहा है, ये टूट क्यों रहा है ये बार बार। तो देखिए ये विक्टर सेम मॉडल विक्टर है। और इधर देखिए एक और विक्टर जो है मेरे पास खड़ी है, ये भी देखिए उसी कलर में जो है टीवीएस विक्टर है। और एक टीवीएस विक्टर जो है ये खड़ी है यहाँ पर। तो देखिए ये प्रॉब्लम जो है दोनों गाड़ियों में सेम प्रॉब्लम और एक ही टाइम पे जो है सेम प्रॉब्लम हुई। ये गाड़ी मेरे पास 5 दिन पहले आई थी, अभी कस्टमर का रिस्पांस नहीं आ रहा है, इसकी गाड़ी का क्या करवाना है क्या नहीं करना है। और ये गाड़ी अभी जो है मेरे पास जो ये गाड़ी खड़ी है ये मॉर्निंग में आई है, सेम कलर है। और एक गाड़ी मेरे पास पहले से खड़ी है। एक गाड़ी तो देखिए आप ये हो गई, और दूसरी गाड़ी जो है मेरे पास ये विक्टर हो गई इसी कलर में। और एक और गाड़ी जो है मैं आपको इधर दिखा देता हूँ। तो ये देखिए एक और विक्टर खड़ी है, इसके अंदर भी जो है देखिए हेड वगैरह ओपन किया था मैंने, सेम प्रॉब्लम है, कैम और रोकर की प्रॉब्लम है। 3 बाइक जो है मेरे पास विक्टर खड़ी हैं, तीनों में सेम प्रॉब्लम है, सेम टू सेम प्रॉब्लम है। अब ये प्रॉब्लम तीनों में आई क्यों और सेम किस वजह से आई, और तीनों में सेम जो है पोजीशन हुआ है, बस डैमेज अलग अलग हुआ है गाड़ी का। कि फर्स्ट वाली गाड़ी जो मैंने दिखाई उसमें कम डैमेज हुआ है, सेकंड वाली में इंजन पूरा सीज हो गया है। और इसके अंदर जो है हेड में प्रॉब्लम थी, वॉल वगैरह भी टूट गए थे, इसके चेंज करने पड़े। तो अब प्रॉब्लम को अपन जो है देखते हैं कि प्रॉब्लम क्यों है। वो जो है मैंने दिखाया, तीनों गाड़ियों में सेम प्रॉब्लम का सोल्यूशन किया मैंने एक ही टाइम पर। बात अपन जो है इस विक्टर की कर रहे थे कि प्रॉब्लम जो है अभी हाल फिलहाल में मुझे आज ये विक्टर तैयार करके देनी है, वो तो है उनमें टाइम लगेगा। तो ये प्रॉब्लम आ कहाँ से रही थी उसका जो है मैंने पता लगाया। इसका ऑयल पंप जैम है, देखिए अंदर क्या क्या घुसा हुआ है। ऑयल पंप के जो है काफ़ी चीज़ें जो है अंदर घुसी हुई है। इसका ऑयल पंप जैम हो गया। अब जैम क्यों है, जैम होने की वजह से जो है ये जो है गरारी इसकी टूट के जैम हो गई। अब ये जैम हुआ क्यों है वो प्रॉब्लम बता देता हूँ। इसके अंदर जो भी चीज़ फंसी हुई है वो तीनों गाड़ियों के अंदर फंसी हुई थी जब मैंने तीनों गाड़ियों को ओपन किया। अब मैं यही प्रॉब्लम जो है स्टार सिटी प्लस के अंदर भी जो है रहती है। सबसे पहले क्या हुआ, वो जो गाड़ी आई उसके अंदर भी यही प्रॉब्लम थी कि मतलब 5 दिन पहले चलती चलती का जो है गाड़ी का इंजन जैम हो गया। मतलब सेल्फ के रोलर टूट गए, सेल्फ के जो रोलर होते हैं वो टूट गए। सेल्फ के रोलर के बारे में जो है मैंने काफ़ी बार पहले भी जो है विक्टर की एक वीडियो डाल रखी है, 2 साल पहले एक वीडियो डाल रखी है, सेम वही प्रॉब्लम हुई है। उसके सेल्फ के रोलर टूटे
तो किसी मैकेनिक को दिखाया, मैकेनिक ने क्या किया, चैम्बर को साफ़ वगैरह नहीं किया, मैग्नेट किट को जो है बाहर निकाल दिया, हटा दिया, और उसके अंदर जो नीचे जो कचरा भरा हुआ था उसको साफ़ नहीं किया, जिसकी वजह से वो गाड़ी जो है 5 दिन बाद में जो वो कचरा जो है ऑयल पंप ने ले लिया और ऑयल पंप में फंस गया। ऑयल पंप में फंसने की वजह से जो है ऑयल पंप जाम हो गया। ऑयल पंप जाम हुआ तो इसका गरारी टूट गया, जिसकी वजह से ऑयल का सर्कुलेशन जो है यहाँ से होता है, इसके अंदर से। देखिए यहाँ से जो ये लाइन बनी हुई है नीचे से, जैसे अपनी पानी की जो मोटर होती है वो पानी को नीचे से जो है सक करके और फिर जो ऊपर देती है, वैसे जो है ऑयल पंप जो है यहाँ से काम करता है। इन लाइन्स के थ्रू जो है ऊपर जो है इस तरीके से हेड में आता है यहाँ पर। अब अगर ऑयल नहीं आएगा तो आपका क्रैंक भी सीज होगा, पिस्टन भी सीज होगा, रोकर जो है वो भी ख़राब होंगे। तो ये कस्टमर ने क्या हुआ कि इंजन इसलिए बच गया इनका, क्योंकि आज मॉर्निंग में आवाज़ आई और इन्होंने लेके आ गए मेरे पास कि सुबह से आवाज़ आ रही है गाड़ी के अंदर। तो इसके कैम रोकर ही डैमेज हुए, नीचे से जो है पिस्टन और वॉल के अंदर जो है 1 लीटर से ज़्यादा ऑयल था, तो वो काम कर गया थोड़ा बहुत। इतना नुकसान जो है वो नहीं हुआ, डैमेज नहीं हुआ इसका। डैमेज हो रहा है इसका कम्प्लीटली। तो यहाँ पे देखिए कुछ इसके डैमेज जो है पार्ट ये मिले हैं इसके अंदर। तो ये इसके पार्ट हैं सेल्फ के। तो डैमेज पार्ट जो है निकाले नहीं किसी मैकेनिक ने, जिसने भी जो है लास्ट टाइम इसका काम किया था। तो उसी वजह से जो है ये हर बार गाड़ी ख़राब होती है। तो फ्रेंड्स लास्ट में जो है अपन जितना भी इसमें जो कचरा वगैरह जो भी भरा हुआ है वो मैंने जो है आपको दिखा दिया कम्प्लीटली। इस तरह के जो पार्ट हैं ये पार्ट जो है सारे जो है ऑयल पंप के हैं, और कुछ जो है इसके जो अपना सेल्फ का जो वन वे होता है उसके जो है वो टूटे हुए हैं सारे के सारे। तो वो फंसने की वजह से जो है ये सब प्रॉब्लम हुआ है पहले से। और पहले हर गाड़ी में जो है तीनों विक्टर के अंदर जो है मैंने यही प्रॉब्लम देखी है। और इससे पहले भी जो है काफ़ी गाड़ियाँ जो है मेरे पास TVS की जो भी गाड़ी आती है, स्टार सिटी प्लस न्यू वाला मॉडल और विक्टर, इनमें से जो है सेम जो है इनमें प्रॉब्लम रहती है। तो अब जो है इसको मैं कम्प्लीटली फिटिंग करता हूँ। प्रॉब्लम के बारे जो है मैंने बता दिया है कि प्रॉब्लम इस तरीके से आता है इसके अंदर कि आप जब भी आपकी सेल्फ की में प्रॉब्लम होती है या फिर सेल्फ का वन वे जो है वो ख़राब होता है, तो नया चेंज कराने से पहले जो है उसको पूरे को क्लीन करवाइए, अंदर से सारे पार्ट जितने भी टूटे हुए हैं वो सारे निकलवाइए, उसके बाद जो है फिटिंग करवाइए। वरना एक टाइम ऐसा आएगा अगर आप क्लीन नहीं करवाएंगे तो 10 से 15 दिन या 2 महीने 3 महीने में जो है आपके वो जो टूटे हुए पार्ट हैं वो सारे जो है ऑयल पंप में फंसेंगे और इंजन सीज हो सकता है। कैम रोकर जाएंगे कैम में हेड में जो है ऑयल नहीं आएगा। ऑयल नहीं आने की वजह से जो है ये प्रॉब्लम करेगा बार बार में। तो अभी सारे पार्ट जो है ये डैमेज यहाँ पर है। ऑयल पंप जो इसका डैमेज हो गया पूरा। अगर इस ऑयल पंप को मैं साफ़ करके डालूंगा तो ये प्रेशर नहीं बनाएगा और कुछ टाइम बाद में जो है फिर से प्रॉब्लम आएगी। कैम के बेरिंग दोनों ख़राब है, बीच में से कैम थोड़ी बहुत ओके है, बट मैं कैम ही चेंज करूँगा। पूरी कस्टमर से जो है मेरी बात हो गई है और ये दोनों रोकर चेंज करूँगा, टाइमिंग चेंज होगी। तो पार्ट देखिए मेरे पास कुछ आ गए TVS के। ये इसका जेन्युइन स्पॉकेट है, 119 रुपीज़ का है, 119 रुपये का जो है इसका ओनली स्पॉकेट है TVS का। और ये इसका ऑयल पंप है। तो ऑयल पंप देखिए RTR 180 160 जो सेम जो ऑयल पंप जो है वो फिटिंग होता है, 524 का है, 524 रुपये का जो है इसमें ऑयल पंप लगता है। और ये इसकी टाइमिंग चेन 331 की है, 331 रुपये की जो है विक्टर की जो है टाइमिंग चेन है। और इसके कैम और रोकर जो है मैं कल जो है खुद लेके आऊँगा, अभी मिले नहीं मार्केट में, लोकल मिल रहे, जेन्युइन डालूँगा। तो यही मेरा तो यही कहना है कि आप जब भी पार्ट भी ओरिजिनल डालें और जब भी कोई पहले कुछ काम करवाएं तब ये सेल्फ का जब भी वन वे जो है ख़राब हो तब इसको अच्छे से जो है क्लीन करके और फिर लगाएं। तो मैं इसको फिटिंग करता हूँ, फिर साउंड जो है चेक करते हैं साउंड कैसा आता है इसके अंदर, टाइमिंग वगैरह जो है सब फिटिंग करता हूँ। तो ये सेम प्रॉब्लम मेरे पास कम से कम 10 से 15 बार आ गई है और 3 गाड़ियाँ मैंने आज जो है सेम प्रॉब्लम में आपको दिखा दी हैं। तो आपके पास भी अगर बाइक है तो उसमें इस तरीके की जो है प्रॉब्लम आ सकती है, TVS की कोई भी बाइक है तो।